इस बार मंकी के सोते हुए रिक्शा मंकी की बाइक तोड़ देता है और मंकी गुस्से में रिक्शा चुराकर गांव में भागते हुए अचानक से एक जिम में दाखिल हो जाता है और व्यायाम करने लगता है। फिर मंकी उस बंदे से बदला लेने का सोचकर खूब व्यायाम करके बॉडी बनाकर गुस्से में वापस जाने के लिए जंप करता है कि अचानक मंकी के वजन की वजह से रोड फट जाता है और मंकी खड्डे में गिरते हुए एक पिंक डेजर्ट में पहुंच जाता है, जहां पर पिंक पीपल्स आ जाते हैं और मंकी को मारने लगते हैं। तभी मंकी पॉकेट से वाटर बोतल निकालकर स्विमिंग पूल बनाता है और सभी पिंक पीपल्स को पानी से नॉर्मल कर देता है। साथ ही मंकी स्विमिंग पूल के पानी से एक पानी से बनी बस बना लेता है और सारे पीपल्स को उस पर बिठाकर उसी रास्ते से बस पर जाते हुए सभी लोगों को उनके वापस गांव में ले जाकर उन सब लोगों की जान